सब्सक्राइब करें मेरा चैनल और दबाएं बेल के आइकन को ताकि आप मिस ना करें मेरा एक भी वीडियो। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मिस्टर हैक। तो आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं वेक्टर ड्रोन को। तो शुरू करने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे इस वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा ड्रोन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉक्स के सबसे ऊपर में आपको लिखा हुआ है HD वीडियो कैमरा। यहाँ पे आपको सारे फंक्शंस दिए हुए हैं, ऑटो टेक ऑफ, ऑटो लैंडिंग, पावर कंट्रोल, ये सब टाइप का है। और ये एज 12+ लोग के लिए है। प्लेन उड़ाते सब हैं आजकल। ये भी यहाँ इधर भी कुछ कुछ फंक्शंस आपके लिखे हुए हैं, जैसे 6 एक्सिस रोटेशन, मल्टी डायरेक्शन, इस टाइप के और भी फंक्शंस हैं। और ये हमारा पीछे ड्रोन का इमेज दिया हुआ है और सारे फंक्शंस लिखे हुए हैं। यहाँ देख सकते हैं ये फीचर्स है आपके, कितने सारे फीचर्स हैं। और ये रहा हमारा ड्रोन, देख सकते हैं। तो चलिए हम इसे अब खोलते हैं और देखते हैं ड्रोन कैसा है हमारा। 3 2 1 निकलो, अरे यार 3 2 1 निकलो। तो ये रहा हमारा ड्रोन। तो ये फुली ग्रीन कलर का ड्रोन है। तो सबसे पहले रिमोट दिखा देता हूँ मैं आपको। ये इसका रिमोट है, जहाँ पीछे आपको बैटरी लगती है। ये कंट्रोल यूनिट ऑन ऑफ बटन, सामने एंटीना टाइप है, वहाँ पे आप होल्डर लगा सकते हैं। ये है हमारा रिमोट। तो सही है। और क्या पीछे यहाँ बैटरी लगता है, देखेंगे हम लोग कितने बैटरी लगते हैं बाद में। ये देखते हैं, ये हमारा है होल्डर, जहाँ फ़ोन होल्ड करेंगे इसे इस तरह आप इसे माउंट कर सकते हैं। और इसे आप वापस इसे घुमा के इसमें आप फ़ोन अपना पुट कर सकते हैं इस तरह से, और देख सकते हैं इसमें वीडियो। तो यहाँ 720p का रिकॉर्डिंग देते हैं। इसमें आपके प्रोपेलर्स और स्क्रू ड्राइवर, चार्जर दिया हुआ है। तो इसे भी निकाल के मैं दिखा देता हूँ। तो ये देख सकते हैं आप, ये रहा हमारे पास चार्जर, प्रोपेलर्स, ये प्रोपेलर्स एक्स्ट्रा, ये चार्जर है, देख सकते हैं। ये लैपटॉप से चार्ज होता है, कनेक्ट करके इसे डायरेक्ट पावर से चार्ज नहीं करना है। ये हमारा स्क्रू ड्राइवर है, उसे टाइट करने के लिए या प्रोपेलर्स को खोलने के लिए काम आएगा। ये 4 एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स भी हैं जो इसे हटाते हैं। और आ जाते हैं हम अपने ड्रोन की तरफ। तो ये देख सकते हैं, ये है हमारा ड्रोन। काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ का है और काफ़ी लाइट वेट है। ये आपको आगे में यहाँ कैमरा दिख जाता है। हाँ, ये कैमरा है आपका 720p का। बाकी सारे फीचर्स इसके बढ़िया हैं। तो हमें इसे उड़ा के देखना है कि कैसा उड़ता है। और यहाँ पे आपके लाइट्स लगे हुए हैं अलग कलर की, ऑन बटन है, इसे थोड़ी तक प्रेस करेंगे तो ये देख सकते हैं ये लाइट्स ऑन हो जाते हैं। तो इसे कनेक्ट करके रिमोट से देखते हैं हम लोग। तो ये रहा हमारा रिमोट। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग बैटरी इंसर्ट कर लेते हैं। तो मैं इसे बैटरी का कवर खोल लेता हूँ। तो ये रहा बैटरी कवर, मैंने खोली है। यहाँ आपको 5 बैटरीज लगती है। तो ये रही, इसके साथ मुझे 5 बैटरीज दी गई थी, लेकिन एक बैटरी जो है वो मुझसे कहीं भुला गई, तो मैंने दूसरी बैटरी लाया हूँ। तो ये देख सकते हैं, ये मैंने सारी बैटरी लगा देता हूँ इसमें। तो इसमें मैंने पाँचों की पाँचों बैटरी लगा दी। और इसका कवर को मैं कवर कर देता हूँ। ये मैंने इसे कवर कर दिया, ये देख सकते हैं। तो अब इसमें हम लोग माउंट लगा लेते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे एक होल है, इसी में आपका स्क्रू जाएगा। तो पहले मैं इसे डाल देता हूँ, ये देख सकते हैं। और जो आपको स्क्रू ड्राइवर साथ दिया गया था, आपको उससे इसे टाइट कर लेना है। तो मैं इसे टाइट कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं इसे मैंने टाइट कर लिया है। और ये मेरा होल्डर ऊपर लग गया, फ़ोन होल्डर। तो फ़ोन होल्डर लगाने के बाद फ़ोन में आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, LS मॉडल, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा। ये देख सकते हैं आप, ये रहा इसका, ये रहा ऐप आपका LS मॉडल। तो LS मॉडल खोल के दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं ये ऐसा ऐप है। तो इसे ओपन करने से पहले आपको अपने ड्रोन को उसके वाईफाई से कनेक्ट कर लेना होगा। तो सबसे पहले मैं अपने ड्रोन को ये कर लेता हूँ, ऑन कर देता हूँ ड्रोन को। तो ये मैंने ड्रोन को ऑन कर दिया। ये देखिए मैंने ड्रोन को ऑन कर दिया है। तो अब मुझे वाईफाई में जाना है और इसके नाम का देखना है वाईफाई सिग्नल कहाँ आ रहा है। रिफ्रेश कर लेता हूँ।
ये देख सकते हैं यहाँ पे आ गया, सबसे टॉप पे आपको दिख रहा होगा LS वाईफाई। तो इसे क्लिक करके कनेक्ट कर देता हूँ। देख सकते हैं ये कनेक्ट हो गया। कनेक्ट हो जाए तो आपको इसको खोल देना है। आपको अब प्ले के बटन पे क्लिक करना है। वेट कीजिए, ये देख सकते हैं कैमरा कनेक्ट हो गया है। तो मैं आपको शो कर देता हूँ। ये देख सकते हैं मैं ड्रोन को जिस तरफ घुमा रहा हूँ उसका कैमरा आपको दिखा रहा होगा, ये देख सकते हैं। तो ये ड्रोन से कैमरा कनेक्ट हो चुका है। तो हम लोग इस रिमोट को कनेक्ट कर लेते हैं अपने ड्रोन से, क्योंकि अगर इसे कनेक्ट करेंगे तभी उड़ा पाएंगे। तो सबसे पहले आपको बीच में यहाँ एक ऑन का बटन मिलेगा, इसे ऑन कर लीजिए। उसके बाद जॉयस्टिक को एक बार अप एक बार डाउन कीजिए। जैसे ही आप करिएगा ड्रोन का जो ये लाइट रहेगा, ये देख सकते हैं ये स्टॉप हो जाएगा ब्लिंक करना। उसके बाद आपको यहाँ टेक ऑफ का बटन है या जॉयस्टिक, आप दोनों से इसे फ्लाई करवा सकते हैं। तो मैं टेक ऑफ का बटन को क्लिक करूँगा। जैसे ही ये देखिए ये मैंने क्लिक किया टेक ऑफ के बटन को और पीछे हट जाता हूँ, और ये मैंने टेक ऑफ के बटन को ऑन किया और ये देख सकते हैं ये ड्रोन उड़ने लगा। इस ड्रोन को मुझे उड़ाने अच्छे से नहीं आता। उसके बाद लैंड का बटन दबा के आप इसे लैंड भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही था आज की अनबॉक्सिंग वीडियो। थैंक यू फ्रेंड्स एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।